हेलो इंजीनियर्स, आज हम लोग बात करेंगे रेलवे का टॉप फॉर्मेशन से लेके स्लीपर और रेल के बारे में बात करेंगे। ये ऊपर में हो गया रेल जिस पे ट्रेन मूव करता है, उसके नीचे हो गया स्लीपर और उसके नीचे ये ब्लास्ट हो गया और उसके नीचे ये फॉर्मेशन हो गया।